एक यंग लड़के को नोटिस हुआ कि हर रात ठीक 12 बजे पड़ोस वाले फ्लैट से लगातार मांस काटने की आवाज आने लगती थी। साथ में इतनी तेज बदबू होती थी कि सांस लेना मुश्किल हो जाए। अपने शक को कंफर्म करने के लिए उसने खिड़की से झांक कर देखा। उसने पाया कि जैसे ही मांस काटा जाता, आसपास की जंगली बिल्लियां वहां इकट्ठा हो जाती। अजीब बात यह थी कि उन्हें भगाने के बजाय पड़ोसी उन्हें वहीं ताजा कटा मांस खिला देता था। पर सवाल यह था, इतनी गंदी बदबू होते हुए भी बिल्लियां क्यों खींची चली आ रही थी? सच जानने के लिए उसने अपनी खिड़की पर पड़ी बिल्ली की गंदगी का एक सैंपल लिया और टेस्ट के लिए भेज दिया। जब रिपोर्ट आई तो उसके होश उड़ गए। काफी मेंटल स्ट्रगल के बाद उसने तय किया कि सच्चाई खुद ही पता करेगा। उस रात उसने अपने घर की सारी लाइट्स बंद कर दी और चुपचाप बैठ गया। ठीक 12 बजे पास वाले घर से फिर वही मांस काटने की आवाज आने लगी। उल्टी रोकते हुए उसने किचन का एग्जॉस्ट वेंट खोला ताकि अंदर झांक सके, लेकिन होल बहुत छोटा था। हार न मानते हुए उसने एक कोट हैंगर मोड़ा, उसे फोन माउंट बनाया, कैमरा ऑन किया और धीरे धीरे वेंट के अंदर डाला। इस बार किचन का अंदरूनी हिस्सा रिकॉर्ड हो गया, पूरी तरह खाली, कोई भी नहीं। क्यूरियोसिटी बढ़ गई। उसने फोन दोबारा अंदर डाला और फिर जेब से 3 सिक्के निकालकर जानबूझकर जोर से पड़ोसी की खिड़की पर फेंक दिए। तुरंत मांस काटने की आवाज रुक गई। कुछ देर बाद उसने फोन बाहर निकाला और वीडियो चेक की। उसे देखकर वो सन्न रह गया। तीसरे फ्लैट वाला आदमी दूसरे फ्लैट में दिख रहा था। क्या दूसरे फ्लैट में रहने वाली महिला को मार दिया गया था? डर के बावजूद उसने हिम्मत जुटाई, सुरक्षा के लिए एक लोहे की रॉड ली और तीसरे फ्लैट की ओर गया। अजीब बात यह थी कि 3 मिनट तक नॉक करने के बाद दरवाजा खुला। बहाना बनाकर वो जल्दी से वापस अपने घर आ गया और सीधे किचन वेंट की तरफ गया। वीडियो दोबारा देखने पर एक और शॉकिंग बात सामने आई। तीसरे फ्लैट से दूसरे फ्लैट में अलमारी के अंदर बने सीक्रेट रास्ते से जाया जा रहा था। अब उसे पूरा यकीन हो गया कि कुछ बहुत गलत है। उसने अपनी अलमारी खोली और पीछे हल्का सा ठपठपाया। वो हिस्सा खोखला था। उसे ये नहीं पता था कि उस वक्त सामने वाला आदमी चाकू लेकर उसे मारने के लिए तैयार था, लेकिन वो बेवकूफ नहीं था। उसने तुरंत रुककर फैसला किया, तीसरे फ्लैट वाला आदमी कातिल है और उसने दूसरे फ्लैट की महिला को मार दिया है। अगली सुबह वो लगातार उसकी निगरानी करता रहा। जैसे ही एक गार्बेज बैग नीचे फेंका गया, उसने उसे चेक किया। कुछ भी सस्पिशियस नहीं मिला। फिर भी उसने हार नहीं मानी। सच्चाई कंफर्म करने के लिए उसने अपनी अलमारी खोली और उसके पीछे बने हिडन डोर से सीधे दूसरे फ्लैट में घुस गया। कमरे का हर कोना ध्यान से देखने पर उसे मांस काटने का बोर्ड दिखा, लेकिन कोई सबूत मिलने से पहले ही अचानक वही महिला सामने आ गई और उसी पल तीसरे फ्लैट वाला आदमी भी उसी सीक्रेट रास्ते से कमरे में घुस